EmpowerU Kids. Baa Baa, black sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. One for my master, one for my dame, and one for the little boy who lives down the lane. Baa Baa, black sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. One for my master, one for my dame, and one for the little boy who lives down the lane. Baa Baa, black sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. One for my master, one for my dame, and one for the little boy who lives down the lane. चलो बच्चों, पार्क की सैर करें। अरे वो क्या दिखा? मैंने देखा चूहा, स्क्वीक स्क्वीक स्क्वीक। वो क्या दिखा? मैंने देखी बिल्ली, म्याऊ म्याऊ म्याऊ। वो क्या दिखा? मैंने देखा पपी, वुफ वुफ वुफ। वो क्या दिखा? मैंने देखा घोड़ा, ले ले ले। वो क्या दिखा? मैंने देखी बकरी, मैं मैं मैं। वो क्या दिखा? मैंने देखी गाय, मू मू मू। वो क्या दिखा? मैंने देखी मुर्गी, क्लक क्लक क्लक। वो क्या दिखा? मैंने देखी बतख, क्वाक क्वाक क्वाक। वो क्या दिखा? मैंने देखा मेंढक, रिबिट रिबिट रिबिट। हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए घंटी वाले आइकॉन को दबाएं और शेयर करें ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ।